রেলওয়ে হকারদের আর্থিক উন্নয়ন হিমন্ত সরকারের গ্যারান্টি বললেন ভবেশ কলিতা ভারত সরকারের দরিদ্র উন্নয়নমূলক কাজের ভূষী প্রশংসা করলেন বিজেপির রাজ্য সভাপতি ভবেশ কলিতা তিনি বলেন আসামের দরিদ্র রেলওয়ে হকারদের দুর্দশা মেটাতে অতি সত্বর হকারদের জীবন সুরক্ষার জন্য একটি গুরুত্বপূর্ণ পদক্ষেপ নেওয়া হবে কেন্দ্র ও রাজ্য সরকার দরিদ্র উন্নয়নকে সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিয়ে কাজ করছে বিভিন্ন রকমের পরিকল্পনা নেওয়া হয়েছে আজ রঙ্গিয়া কমিউনিটি হলে অল আসাম হকার্স ইউনিয়নের বার্ষিক অধিবেশনের আয়োজন করা হয় এতে আসামের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে প্রায় দশ হাজারের মতো রেলওয়ে হকার যোগ দিয়েছেন তার মধ্যে বরাকবেলি হকার্স ইউনিয়নেরও দুই শতাধিক প্রতিনিধি যোগ এই অধিবেশনে এদিনের অধিবেশনে রাজ্যের জনপ্রতিনিধি মন্ত্রী সাংসদ বিধায়ক সহ রেল ও শ্রম বিভাগের আধিকারিকরা উপস্থিত ছিলেন সকলকে নমস্কার আমার আজ আর এক স্মরণীর এই প্রেক্ষাগৃহ অসম আমাৰ যি মোবাইল বুলি কয় হকাৰতে মোবাইল হকাৰ প্ৰতি মোবাইল বোটে মোবাইলটো যেনেকৈ ঘূৰি থাকে হকাৰবিলাকো ঘূৰি থাকে কিন্তু মোবাইলটো ৰিচাৰ্জ থাকে তাকে নাথাকে হকাৰৰ ৰিচাৰ্জটো নোহোৱাব দিছে ৰেলৱে আৰু সেই ৰিচাৰ্জটো আমি কৰাই দিব লাগিব আৰু সেইকাৰণে आज के जो बैठक है इसमें हमारा बीच में विराजमान हमारा पार्टी के मतलब जिला के अध्यक्ष सुमल पाल जी और हमारे वरिष्ठ नेता और रेलवे बोर्ड का मेंबर था पंकज पाठक जी हमारे सिंगर बाबू लोग हमारे हमारा बीच में हमारा म्युनिस्पल का चेयरमैन हम लोग और इस मंच में विराजमान सभी बना मना सबको मेरा प्रोला और आसाम बोकार्स एसोसिएशन का अध्यक्ष महामंत्री और सब पढ़ा जिल को मेरा प्रोला और आसाम की कोने कोने आए हुए से इस छोटे मोटे बिजनेस मैन को मेरा प्रणाम आज के मुझे बहुत अच्छा लगा आपको मिलने लेकिन आपके आज से एक महीना पहले ये जानकारी मुझे जा दिया अवेश मेरा नाम जो है उसका नाम, है। नाम है। भी ये है इसलिए मुझको भी बधाई मेरा तरफ से धन नीन जो तरफा किया आर पी एफ है न कौन आर किया आर्था। फुन? आर्था। फुन? आर्था। मी जी एम से बात कर लो मानी हूँ एन एफ डेल्यू का जो जी एम है न जनरल मैनेजर है ना वहाँ पे तो दो जी एम है एक पांच का और एक जनरल जी के साथ बात कर लो आपका चार पाँच आदमी मेरा साथ दीजिए एसोसिएशन की तरफ से और से जाएगा मेरा साथ एक... है तो मेरा दिन और ऑफिसर है वहाँ पे उसको एस पी बोलेंगे आर पी एफ एस पी और जी आर पी जितना लोग जितना एस पी है सबको बोला एक रेलवे मीटिंग होगा वो लोग भाई सब लोग बोलेगा क्या क्या आप लोग का प्रॉब्लम दिया, क्या क्या कर्जा किया मालूम है ना? तो इसके लिए एक सुझाना है एक रिजर्व करने के लिए ये बैठक होगा है ना कि नहीं इसको खत्म होना है कि नहीं आप लोग का बिजनेस चलते रहिए बस ने तो ने से मोदी जी सात बिंदु के लिए काम किया एक है किसान है ना एक है औरत महिला के लिए एक है युवा और एक गरीब कल्याण मालूम है ये सात बिंदु को समाज स्तर किया इंक्लूसिव डेवलपमेंट को किया मोदी जी ने किया मोदी जी ने मैं सुना पोक से पाकिस्तान ने मुझे बोला कि हमारी कमेटी है इस कमेटी को हम थोड़ा आगे लेके गया और उस होगा है कि नहीं